ये देखें जी, ये हमारे इलाके में सैलाब आया था और हमने पकड़ी थी मछलियाँ और आपको दिखाते हैं जी। ये देखें, ये देखें, ये देखें। बहुत तेज़ है, पकड़ी नहीं जा रही। ये देखें जी, ये है जी मल्ली फिश। और ये नहीं पकड़ी जा रही, ये बहुत तेज़ है। इसको पकड़ते हैं जी। ये देखें जी, ये चेक करें जी।